हेलो लवली फ्रेंड के यहाँ आई हूँ और आज वो बनाने वाली है बहुत ही मस्त ठंडियों में पीने वाली मसाला चाय। गुड़ की ना। हाँ, गुड़ की और मसालेदार एकदम बिल्कुल। अच्छा। अब हम इसमें चाय पत्ती डालेंगे, एकदम थोड़ी सी, ज्यादा इसकी क्वांटिटी नहीं होनी चाहिए, बहुत थोड़ा सा होना चाहिए। पहले आपने क्या डाला? पानी को बॉईल किया गया है, फिर इसमें चाय पत्ती डाली गई है। अच्छा। हाँ, अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसाले ये रहे। अच्छा, इसमें क्या क्या है? इसमें है, ये क्या चीज़ है? ये बड़ा सा नींबू है। ओह। ये और फिर ये अदरक है, अजवाइन है, दालचीनी, काली मिर्च एंड लौंग। लौंग कितने हैं? 5 से 6 है ना? हाँ, 5 से 6। अच्छा ठीक। अब इनको सबको क्या करना है? कूटना है अब इन सबको। अच्छा, दरदरा या बिल्कुल से बारीक? बारीक या दरदरा। अजवाइन तो वैसे भी डाल सकते हैं। हाँ, डाल सकते हैं आप, लेकिन पर इसको कूट के भी कर सकते हैं, तो उससे ज़्यादा अलग फ्लेवर आएगा। अच्छा। चाय तो वैसे सबकी फेवरेट। हाँ बिल्कुल, बिना चाय के तो हो ही नहीं पाता है। कुछ मिले चाय ना मिले, चाय मिलनी चाहिए। वो भी नहीं तो ब्लैक टी सबसे अच्छी। सही है, मेरी तो फेवरेट चाय है। मैं तो वैसे चाय पीती नहीं हूँ, बट ब्लैक टी पीती हूँ। मेरी तो फेवरेट चाय है, और तुम्हारे हाथ की मिल जाए गुड़ वाली चाय तो और मज़ेदार। अब हम इसमें अदरक डाल दिए, अब पड़ेगा गुड़। अच्छा। ये हम गुड़ डाल रहे हैं। सर्दी जुकाम में, हाँ सर्दी जुकाम में फ़ायदेमंद बहुत ही ज़्यादा। ये देखिए कितना सुंदर डेकोरेट। देखिए कितना सुंदर सजाया हुआ है इसमें किचन को। अब हम इसमें डालेंगे भुना हुआ जीरा कप में। अच्छा, पीस के पहले? हाँ, पीस के पहले ही हमने रख लिया था। अच्छा। थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी भुने जीरे की डालेंगे। अच्छा। हाँ, फिर इसके बाद हम इसमें काला नमक ऐड करेंगे, थोड़ा सा, या स्वादानुसार, जैसा आपको सही लगे। अच्छा, टेस्ट के लिए ना? हाँ, टेस्ट के लिए है, क्योंकि गुड़ है। आपके अकॉर्डिंग है, डालना हो डालिए, वरना फिर आपकी इच्छा है ना, अपनी पसंद से। अब हम इसमें नींबू का रस ऐड करेंगे। अच्छा, आधा चम्मच लगभग। हाँ, आधा चम्मच। नींबू के बिना ये चाय अधूरी है। नींबू की क्वांटिटी, खट्टे मीठे का टेस्ट आएगा ना। ये हमने चाय 3 लोगों के हिसाब से बनाई है, और अब आपको ज़्यादा लोगों के लिए बनाना है तो फिर उसी के हिसाब से क्वांटिटी भी ऐड कर लीजिएगा। पानी बढ़ा सकते हैं, और इसमें जो मसाले ऐड किए गए हैं उसे बढ़ा लीजिए। हाँ, एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी चाय है ना। बाय फ्रेंड्स। ये देखिए बन गई हमारी मस्त गुड़ की मसालेदार चाय।